वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। सो गाइज आज मैं फिर रिटर्न जा रहा हूँ घर। सो ऐसे ही शाम का हो गया होगा 4 साढ़े 4। अभी मैं यहाँ से निकलने वाला हूँ। सो जा रहे घर और सर लोग भी जा रहे हैं। सर और मैम को भी नक्सलवाड़ी में काम है, तो वैसे मतलब उधर उधर मैं भी घर चला जाऊँगा। सो देखते हैं क्या रहेगा। सो चलिए चलते हैं। अभी मैं इसी जाऊँ, रेडी हो गया, सुबह ही नहा चुका हूँ, खाना वाना तो खा लिया। अब तो चलिए चलते हैं। ठीक सो। देख सकते हो इधर ये हम लोग का गांव। सो इधर बन रहा है समोसा। ये हम लोग का मोटू भाई बना रहा है और ये भाई यूट्यूब चैनल भी खोलने वाला है। और इधर बना रहे चटपटे। सो फटाफट से खाते और चलते हैं घर। तो गाइस कल हम लोग थोड़ा सा राइड पे जाके आए, तो मतलब आने के बाद मुझे ब्लॉग शूट करना मूड अच्छा नहीं लगा। तो गाइस
अभी के बजे दो बज रहे अभी। तो अभी मैं ब्लॉग एंड मतलब कल का ब्लॉग कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए मैं आज ब्लॉग कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो गाइस अभी बज रहे दो। तो अभी इधर बारिश शुरू हो चुका है, देख सकते हो। अभी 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 बहुत डेंजर धूप लगा था, अभी तो डायरेक्ट बारिश स्टार्ट। इतना अच्छा दिख रहा है। सो गाइस वहाँ हम लोग का बकरी घास खा रहा है अभी। सो गाइस देख सकते हो, अचानक से बारिश स्टार्ट। तो अभी अभी मैंने खाना खा लिया। तो इधर सो के मैं यूट्यूब का वीडियो देख रहा था कि मतलब दूसरा वीडियो क्रिएटर लोग का वीडियो मतलब ब्लॉग देख रहा था। तो आप लोग बने रहिए। आज का ब्लॉग मैं कल से आज ही कंटिन्यू कर रहा हूँ। कल का ब्लॉग आज भी 2 दिन, एक ब्लॉग 2 दिन इसी टाइप का कंटिन्यू कर रहा हूँ। ठीक है गाइस। मेरा आई फ्लो हो रहा है जैसा लगा। ऑल राइट गाइस। सो मतलब दिन भर आज बारिश हो, आप लोग देख ही लिया होगा। सो गाइस अभी के लिए मैं जा रहा हूँ वाईफाई चलाने, थोड़ा काम भी है। वीडियो एडिटिंग करेंगे, उसके बाद थंबनेल, और थंबनेल के बाद क्या करेंगे वही देखेंगे। अब थंबनेल बनाएंगे, उसके बाद वीडियो एडिटिंग, और थोड़ा सा काम है यूट्यूब में। तो अभी मैं जा रहा हूँ वाईफाई चलाने। सो चलिए चलते हैं। वाईफाई चलाने आया ही था, लाइन चला गया, थोड़ा सा चलाने पाया। तो अभी एडिटिंग करते हैं। ठीक है गाइस। तो गाइस अभी के लिए लाइन आ गया है। तो वीडियो एडिटिंग आधा कंप्लीट हो चुका है, आधा शूट करना बाकी है। तो कंप्लीट हो जाएगा, कल सुबह आपको मिल जाएगा ब्लॉग। तो देखते रहना। अभी एडिटिंग वीडिंग के रहे, थोड़ा सा काम है और निपटा के मैं चला जाऊँगा। और एक बार तो अभी मैं खाना वाना खा के आया हूँ, अभी से 11:30 बजे समय जाऊँगा। सो गाइस देखते रहना ब्लॉग। कल शायद कल भी होगा एक ब्लॉग, मेरे हिसाब से कल बनेगा होगा शायद। तो देखते रहना मेरा ब्लॉग, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। 900 के बहुत करीब है हम लोग सब्सक्राइबर। 900 सब्सक्राइबर के जल्दी से जल्दी 1K करा दो। 900 तो करा ही दोगे, 1K जल्दी से जल्दी फटाफट करा दो। ठीक है। सो गाइस फाइनली मैं वाईफाई चला के आ गया। अभी के बज रहे 11। सो होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर सब कर देना गाइस। बाय बाय, गुड नाइट।